डिलीशियस 2 मिनट चोको लावा केक बनाते हैं, वो भी बिना मैदा, बिना बटर और बिना शक्कर ऐड करे। एक ब्लेंडर जार में ले लेंगे राइप बनाना, ओट्स, कोको पाउडर, मेपल सिरप, बेकिंग सोडा, थोड़ा सा नमक और दूध। स्मूथ ब्लेंड करके बैटर को माइक्रोवेव सेफ बोल में पोर कर देंगे। ऊपर से ऐड कर देंगे 80% डार्क चॉकलेट और अब ये केक को बेक करेंगे माइक्रोवेव में 2 मिनट के लिए हाई टेम्परेचर पे। मिनटों में ही बनने वाली हेल्दी चोको लावा केक तो रेडी है, इसको वार्म ही एंजॉय करिएगा।